गुड मॉर्निंग सभी को। सोना को भी भूख लग गया है। सोना खाने के लिए कैसे देख रहा है। ये मिर्ची दे रही तो कैसे खाने आ रहा है। हाथ ना देखने दे। और इधर है मेरे दोनों बच्चे लोग। फिर मिर्ची पकड़ ही लिया। अब कैसे खा रहा है देखो। खा खा के पूरा मेरे ऊपर फेंक रहे हैं। ऐसा खाता है सोना बेटा कोई है? सोना मिर्ची ऐसा खा रहा है कोई मेरे पर गिरा गिरा के।